सो गाइस ये है टीवीएस की अपाचे 180 और देखो इसकी चैन सेट की अगर बात करें, चैन सेट बहुत ज़्यादा घिसता है। एक भाई हमारा यहाँ पर खड़ा 5 महीने में ही लगभग 6 महीने से कम में ही चैन सेट घिस डाला पूरा। अपाचे 160 की जो वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड है, तो मतलब 5 महीने भी नहीं हुए कि चैन सेट पूरा खत्म हो गया। तो ऐसे में हमारी बाइक का भी चैन सेट खत्म हो रहा। उससे पहले जब मैंने एक वीडियो बनाई थी, जब मैंने दिखाया था, तो उस वक्त हमारी बाइक चली हुई थी लगभग 46,000 या 45,000। अभी चल चुकी 56,000 किलोमीटर, ऑलमोस्ट 12,000 किलोमीटर चल चुकी। ऐसे में चैन सेट अभी भी चल रहा। उस वक्त देखो पिछले टीथ दिखाओ ना इसके चैन स्प्रॉकेट के, देख सकते हैं काफ़ी घिस चुके। ऐसे में ऑलमोस्ट ऐसे थे अभी भी, लेकिन अभी तक काफ़ी चल रहा है। लेकिन अभी क्या होने लगा, इसमें अजीब सी साउंड आने लगी कर कर करके। ऐसे में जो चैन सेट पूरा खत्म हो चुका है। देखो मैं आपको आवाज़ भी सुनाऊंगा। और ऐसे में ये प्रॉब्लम जो है ना, मुश्किल से मुश्किल 50 रुपये में यहाँ पर सॉल्व हो जाएगी, 50 या 60 रुपये में। और उसके बाद ये चैन सेट अभी और चल जाएगा 4-5 हज़ार किलोमीटर, 6,000 किलोमीटर तक आराम से चल जाएगा 50 रुपये लगा के। ऑलराइट, बस इतनी चीज़ें करनी। उससे पहले मैं साउंड सुनाता हूँ। फिलहाल देखो किस तरह की आवाज़ आ रही। और नए चैन सेट की बात करें, वो आपको पता ही होगा 1200-1300 का समथिंग का आता है। खैर मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अभी फिलहाल हम इसमें एक जुगाड़ कराने जा रहे हैं जो आपको अभी देखने को मिलेगा। ऐसे में आप अपने चैन सेट को आने वाले 10,000-12,000 किलोमीटर तक और बड़े आराम से चला सकते हैं। सो गाइस कुछ तरह का साउंड आ रहा कर कर करके। बेसिकली जो अगली वाली जो स्प्रॉकेट है ना, छोटा वाला स्प्रॉकेट, वो पूरी तरह से घिस चुका है। ऐसे में आपको करंट कंडीशन भी इसकी दिखाऊंगा जब हम इसको ओपन करेंगे। यहाँ पर गियर लीवर को ओपन कर लिया गया है, जो कि 9 नंबर की चाबी से ओपन होता है। फिलहाल स्टार वाले नट से जो 2 स्क्रू होते हैं, एक ऊपर एक नीचे, उनको ओपन कर रहे हैं। और यहाँ पर जो स्प्रॉकेट का कवर बाहर आ चुका है। सो ऐसे में आपको जूम करके फिलहाल मैं भी दिखाता हूँ भाई स्प्रॉकेट की जो कंडीशन है वो कैसी है। देख सकते हैं स्प्रॉकेट ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, मतलब इसमें जो चोंच होती है वो तो गायब ही हो चुकी। भाई यहाँ पर स्प्रॉकेट को तो बाहर निकाल लिया और इसकी कंडीशन देखिए, जिसमें चोंच होती है ना, जो टीथ होते हैं, वो पूरी तरह से घिस चुके हैं, जिस वजह से ये स्लिप भी मार रहा था। ऐसे में और चलाते तो शायद बाइक यहाँ तक भी नहीं आ पाती। फिलहाल इसकी कंडीशन देख सकते हैं। सो गाइस ये है वो स्प्रॉकेट जिसको हम यहाँ पर डालने वाले हैं। इसके टीथ देख सकते हैं कितने बड़े, जो कि हमारा प्रायला वाला तो वो पूरी तरह से प्लेन हो चुका था, घिस चुका था। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूँगा। अगर आपकी अपाचे ख़राब हो गया तो आप डाल सकते हैं, इसको डलवा सकते हैं ऑनलाइन मंगाकर। और फिलहाल जो यहाँ पर इसको टाइट कर रहे हैं, जो कि 8 नंबर की कोठी से फिलहाल हम इसको टाइट कर रहे हैं। कवर यहाँ पर लगा दिया है और गियर लीवर को टाइट कर दिया। और देखो पिछले वाला स्प्रॉकेट है ना, इसका भी कुछ जुगाड़ निकला तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो अलग से बना दूंगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सो गाइस यहाँ पर स्प्रॉकेट हमने डलवा दिया है और ऐसे में एक बार इसको चढ़ाकर देख लेते हैं। सेम उस जगह पर आ चुके हैं चढ़ाई पर, जहाँ पर कर कर की आवाज़ आ रही थी, भगा के फट गियर में। पीछे ले, फिर से क्लच छोड़ के चला, यहीं से चला चला, बस पीछे ले और बस यहीं रोक। अब झटके क्लच छोड़ के चला। सो गाइस आपने देखा यहाँ पर बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आई। ऐसे में ये चीज़ हमारी काम करेगी। 50 रुपये का यहाँ पर जो स्प्रॉकेट का लिया उन्होंने, और लगाने के 30 रुपये ले लिए। यहाँ पर चैन भी थोड़ी हमने टाइट कराई। तो ऐसे में यहाँ पर 80 रुपीज़ में ये सारा काम यहाँ पर हो गया। ऐसे में आप देखना होगा कितने टाइम तक और चैन सेट चलने वाला है हमारा। हालाँकि देखो पिछले वाले जो स्प्रॉकेट है ना, उसके टीथ ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुके। अब यानी कि आवाज़ जो आएगी वो पीछे से आएगी, यानी पूरा ख़त्म जब होगा। ऑलराइट, अभी देखो किलोमीटर रनिंग दिखाता हूँ एक बार। 56,535 किलोमीटर चल चुकी। अब ऐसे में देखना होगा कितने टाइम और हमारा चैन सेट चलने वाला है, क्योंकि मैं इसको जितना ज़्यादा यूज़ हो सकता है उतना करने वाला हूँ। अपाचे की होगी या फिर पल्सर होगी या बुलेट होगी, बहुत ज़्यादा चैन खाती हैं। तो ऐसे में ज़्यादा से ज़्यादा चलाने का यहाँ पर ट्राई करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा इसका यूज़ करने का ट्राई करेंगे। ऐसे में आपकी बाइक में भी इस तरह की आवाज़ आ रही है तो आप भी चेंज करा सकते हैं। 50 रुपये के समथिंग का स्प्रॉकेट डलेगा, 20-30 रुपये लगाने वाला ले लेगा। इस तरह से जो आप और अपनी चैन को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो कर दें लाइक और शेयर, और दोस्तों साथ चैनल पर नहीं तो प्लीज़ चैनल को कर लें सब्सक्राइब।